दुनिया का सबसे पहला ऑर्गेनिक स्टेट यानी जैविक राज्य कौन सा है? और क्या आपको पता है पेड़ों का ऊँट किसे कहते हैं? अगले 1 मिनट में जानेंगे कुछ ऐसे गजब के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। तो चलिए देखते हैं। फैक्ट नंबर 1, ये तो आपको पता ही है कि दिन पर दिन नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स खत्म होते जा रहे हैं और इसी बात को ध्यान में रखते हुए बेंगलुरु का चिन्नास्वामी स्टेडियम एनर्जी के लिए पूरी तरह से सोलर पावर पर डिपेंड होकर दुनिया का पहला पूरी तरह से सोलर एनर्जी पर चलने वाला क्रिकेट स्टेडियम बन गया है। फैक्ट नंबर 2, आपको हमारे देश भारत पर और गर्व होगा ये जानकर कि दुनिया का पहला ऑर्गेनिक स्टेट यानी जैविक राज्य कोई और नहीं बल्कि हमारे देश भारत का राज्य सिक्किम है। और सिर्फ इतना ही नहीं, सिक्किम पर्यावरण संरक्षण को लेके इतना जागरूक है कि वहाँ जाने वाले पर्यटकों को प्लास्टिक के बोतल के बजाय बांस के बोतल में पानी दिया जाता है। फैक्ट नंबर 3, एक ऊँट की खासियत क्या होती है? यही ना कि वो अपने शरीर में बहुत सारा पानी स्टोर कर सकते हैं। तो ऐसे ही पेड़ों का ऊँट किसे कहा जाता है? मतलब कौन सा पेड़ अपने अंदर सबसे ज्यादा पानी स्टोर कर सकता है? तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अफ्रीका में पाए जाने वाले बाओबाब पेड़ अपने इस बेहद मोटे तने में 1 लाख लीटर तक पानी स्टोर कर सकते हैं।